क्या हुआ जब लाल सागर में गश्त कर रहे जर्मनी के विमान पर चीनी युद्धपोत ने लेजर से निशाना साधा। इस पर जर्मनी ने भड़काऊ प्रतिक्रिया देते हुए बर्लिन में चीनी राजदूत को बुला लिया। ये विमान जो गश्त कर रहा था उसका दूसरा नाम फ्लाइंग आई है, जो कि एस्पाइड नाम के एक यूरोपीय मिशन का हिस्सा है। ये जहाजों को हूती आंदोलन से बचाने का काम कर रहा था। लेजर का इस्तेमाल एक असाधारण बात नहीं है, इससे पायलट को हानि पहुंच सकती थी, साथ ही साथ विमान का सिस्टम फेल हो सकता था। ये पहली बार नहीं है जब इस तरह की घटना घटी है। 2018 में भी चाइना पर अमेरिकी पायलटों पर लेजर से निशाना साधने का आरोप लगा हुआ है। तो अब ये सवाल उठता है कि क्या ये सिर्फ इत्तेफाक है या चाइना की ये सोची समझी रणनीति।